ਲਓ ਜਨਾਬ, अगर ਤੁਹਾਡੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦਾ ਚੈਨ ਕੜਿਕ ਕੜਿਕ ਕਰਦਾ, ਆਵਾਜ਼ ਕਰਦਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਮਕੈਨਿਕ ਕੋਲੋਂ ਚੈਨ ਟਾਈਟ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਤੇ ਵੈਸੇ ਸਟੈਂਡ ਤੇ ਵੱਡੇ ਸਟੈਂਡ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਵੀਲ ਫੇਰ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰੀਏ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਲੇਕਿन ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਜਦੋਂ ਚਲਾਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਕਦੀ ਕੜਿਕ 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 करदा ते समझ नहीं लगती ये नुक्स की है। तो तुसां बिल्कुल परेशान नहीं होना, टेंशन नहीं लैनी, किसी भी मकैनिक कोल जाण दी तुहानूं ज़रूरत नहीं, बिल्कुल फ्री तुसीं घर खुद इनू ठीक कर सकते हो। सब तो पहले तुसां ए मैगनेट आपा खोल लैना ते इहदे चैन दा चैन लॉक चेक करना। ये तो नहीं खराब, अगर ये ठीक है, चैन लॉक ठीक है, तो फिर तुसां इहदी छोटी गरारी खोल लैनी है। इनू खोल के तो ये वेखन लग्या बिल्कुल ठीक लगती है, क्योंकि इहदे डंडे ठीक होंदे ने ते फिर भी कड़िक कड़िक करदा है। ते इनू नुक्स की हुंदा है, इनू नुक्स ए हुंदा है, ए जिहड़ी गरारी है ये अंदरली साइड तो जिसले मोटरसाइकिल चलदा ना तो ये कड़िक लचक लैंदी है। लचक की वजह तो लै के ए जिहड़े डंडे ने ना साइड तो एक घस जांदे ने ते फिर चैन जिसले उत्ते बैक चलाइए तो ये चैन जिसले मोटरसाइकिल का टिल लगता है तो चैन दंदियां दे उत्ते बहिंदा तो कड़िक कड़िक करदा है। तो इहदा बिल्कुल फ्री हल है, इनू तुसां खोल के ते इनू चेंज नहीं करना, नवीं नहीं पवानी, इहदी साइड चेंज करके इस तरह तो साइड चेंज करके तो इनू फिट कर देना। इंशाअल्लाह वो कड़िक कड़िक बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, आवाज़ बिल्कुल सैट हो जाएगी। जज़ाकल्लाह।